मतलब अभी ब्लॉग बना रहे थे भाई हम लोग का। सो मैंने मतलब इसको ले लेके 1.5 महीना हो रहा होगा। ये क्या है, ये 17 अभी फ़िलहाल का लेटर 256 GB मैं लिया हूँ भाई। जो भी लोग 26 iOS जो भी अपडेट करे हैं भाई, उन लोगों को मालूम होगा कि क्या प्रॉब्लम आ रही है। अब मेरे पास जो मेरे फ़ोन में प्रॉब्लम आ रही है ना भाई, बार बार आ रही है। मैं इतना फेस कर चुका हूँ, इतना एक बार लग रहा है मैं ऑन रोड पर स्विच हो जाऊँ। और मैं बता देता हूँ, अभी कॉल करके बताता हूँ। एक बार तो कॉल लगा, कॉल करने के बाद भाई, कॉल करने के बाद ना ऐसा मतलब आवाज़ ऐसा मार ले रहा है जैसे कि भाई क्या बोलूँ, मैं सामने वाले को बात नहीं कर सकता हूँ, इतना आवाज़ ऐसा वो हो रहा। देखो फ़ोन आया अभी, ठीक है, मैं अब इसको मैं उठाऊँगा। देखो अरे देखो भाई, अभी इसमें एक नंबर है, देख लो नंबर मैं वो ब्लर कर दूँगा, ठीक है। फ़ोन चालू है। अब मैं इसे मैं हटा भी दूँगा ना भाई, देखो हट गया, ठीक है, वॉलपेपर आ गया हमारा, दिख रहा होगा आपको, मार ले रहा है। अब मैं सामने वाले को क्या बात करूँ यार भाई, मतलब आईफोन वाले यार जर्रा तो वो करो भाई कि मतलब 80-90 हज़ार रुपये मैंने इसको डाला है। तो मैं घर वालों को भी बोलूँगा ना, पापा ये प्रॉब्लम आ रहे बोले तो चप्पल निकाल के मारेंगे मुझे भाई, कसम से बताओ रहा यार, इतना प्रॉब्लम हो गया, इतना प्रॉब्लम भाई, ये हट ही नहीं रहा है। मैं इसको अब अपडेट तो मैंने कर चुका हूँ, मुझे थोड़ी पता भाई, मैं नया हूँ आईफोन लेने वाला, जो मतलब अपडेट करने के बाद क्या होता है क्या नहीं भाई, बता तो लिखे सो रहता है कि फ्यूचर बढ़ जाएगा यार, कुछ भी बढ़ जाएगा तुम्हारे फ़ोन में जो अपडेट करने का। हर कोई एंड्रॉइड हो तो आईफोन हो तो अब मैं भी वही करूँ। देखो बज ही जा रहा है, मैं बोल रहा हूँ 1 मिनट हो चुका है, बज ही जा रहा है, क्या करूँगा। जब तक मैं कॉल कट नहीं करूँगा ना, कुछ इसका सोल्यूशन नहीं होगा, मुझे कट करके रिपीट लगाना पड़ेगा वैसे फ़ोन। ऐसा हो चुका है भाई, कभी कभार तो रील तक भी ऐसा लैग मार रहा है भाई। रिफंड चाहिए, रिफंड चाहिए, रिफंड लगता है कि एक बार भाई, फिर भी अब इसका अपडेट आने वाला है बोल के बोल रहे हैं कि मतलब इसको सोल्यूशन निकालेंगे। पर जब तक हम अचार करें, अचार बांटे यहाँ पे बैठ के, ये पतंग उड़ाए भाई, ये बताओ पहले। अरे स्पीकर स्पीकर और सामने वाले को आवाज़ कैसा आता है देख लो एक बार तुम। अब मेरे में तो टप टप कर रहा है, देखो ये टप टप आ रहा है, सामने वाले को देखो कहाँ गया, स्पीकर नीचे हो गए, स्पीकर के नहीं इसका आवाज़। हाँ बज रहा है, हेलो हेलो हेलो, नहीं सामने वाले को भी तक की आवाज़ नहीं जा रहा भाई, मतलब ऐसा मतलब ये हो रहा है, ठीक है। तो आप लोग को जिसका भी मतलब हो रहा है, देखो मैं कट कर दूंगा इसका। अरे भैंस की हाँ अब हो गया बंद, गई देखो बंद हो गया, कुछ एडिट वेडिट नहीं है भाई, मैं साफ बता रहा हूँ, मुझे कुछ वो करके वो ले करना नहीं है कि मुझे कुछ आएगा मिलेगा बोल के बोल रहा हूँ। और जिसका भी फ़ोन ऐसा हो रहा है तो भाई डरो मत, अब वो आवाज़ का कुछ तो ग्लिच चल रहा है, ठीक है, वो सेटिंग में करो, कुछ भी करो, मैंने वीडियो देख लिया बहुत जगह पे, मतलब मार के कैसा क्यों हो रहा है बोल के, आप भी देखे होंगे। तो इसका कुछ भी सोल्यूशन नहीं है, जब तक अपडेट नहीं आएगा 27 वाला या 2.26.0 या 1 जो भी है, और जब तक इसका सोल्यूशन नहीं निकालेगा तब तक कुछ भी नहीं होगा, ऐसी आवाज़ होते रहेगा, ठीक है। चलो पतंग उड़ाओ। रिफंड चाहिए, रिफंड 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 तो मिलेगा नहीं हाल। और टैग तो कर दो इस कमेंट पे भाई, मतलब ये आईफोन वालों के साले को क्या बताऊँ, पहली बार इतने मेहनत से और इतना